नमस्कार, मैं रविंद्र कुमार यादव आपका अपने इस चैनल हेल्थ एंड फिजिकल एजुकेशन में स्वागत करता हूं। आज मैं आप लोगों के लिए एक महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर आया हूं, जो हार्ट फेल्योर, कार्डियक अरेस्ट और हार्ट मर्मर और हार्ट अटैक के बारे में है, जो कि बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक है। इसको जानना आपके लिए बहुत ही आवश्यक है। ठीक है, तो आइए देर न करते हुए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं हार्ट फेल्योर क्या है। हार्ट फेल्योर क्या है? तो फ्रेंड्स, हार्ट फेल्योर का मतलब ये होता है कि हार्ट फेल तब होता है। हार्ट फेल्योर का मतलब है फेल होना। हार्ट फेल तब होता है जब हृदय शरीर की आवश्यकताओं के अनुसार खून को पंप नहीं कर पाता। कहने का तात्पर्य ये है कि जब हार्ट शरीर की आवश्यकताओं के अनुसार रक्त को शरीर के टिश्यूओं ऊतकों तक नहीं पहुंचा पाता है, उस स्थिति को हार्ट फेल्योर कहते हैं। हार्ट फेल्योर तब भी हो सकता है जब आपके हार्ट को आपके पूर्ण मात्रा में ऑक्सीजन की आवश्यकता पूर्ति ना हो पाए, अर्थात आपके फेफड़े में भी कोई परेशानी हो और आपके हार्ट को पूर्ण मात्रा में ऑक्सीजन की उपलब्धता ना हो पाए, जिससे वो क्या करे, वो अपना जो संकुचन और आकुंचन होता है हार्ट का, वो सही मात्रा में ना कर पाए, उसकी स्थिति धीमी हो जाए और वो आवश्यकताओं को, शरीर को खून की पंप नहीं कर पाता पूरे शरीर को आवश्यकताओं के अनुसार, उसी को कहते हैं हार्ट फेल्योर। ठीक है फ्रेंड्स, उसी क्या कहते हैं? उसी कहते हैं हार्ट फेल्योर। ये एक टॉपिक आपका क्लियर हो गया। साथ ही जो भी इस चैनल पर नए हो, कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को भी दबाएं, जिससे वीडियो की हर नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। और वीडियो को लाइक शेयर अवश्य करें, कमेंट करके बताएं कि ये टॉपिक आपको कैसा लगा। ठीक है, अगला पॉइंट है कार्डियक अरेस्ट। ठीक है, कार्डियक अरेस्ट है। कार्डियक अरेस्ट अप्रत्याशित तरीके से दिल का काम करना बंद हो जाना। अप्रत्याशित तरीके से फ्रेंड्स, दिल का काम करना बंद हो जाना, सांस ना ले पाना, बेहोश हो जाना, दिल अचानक ही धड़कना बंद कर देता है, तो इसको क्या कहते हैं? कार्डियक अरेस्ट कहते हैं। ये जो है अचानक ही जो है आपका हृदय धड़कना, पंप करना बंद कर देता है, इसी को कहते हैं कार्डियक अरेस्ट। अप्रत्याशित तरीके से इसकी कोई वो नहीं रहता है कि ये कारण क्या हो सकता है इसका। ठीक है, ये अचानक ही बंद कर देता है ब्लड पंप करना, तो इसी को कहते हैं कार्डियक अरेस्ट कहते हैं। ठीक है, कार्डियक अरेस्ट कहते हैं। इसमें क्या होता है? सांस ना ले पाने, बेहोश हो जाना, दिल का अचानक ही धड़कन बंद कर देता है। ठीक है, ये हो गया कार्डियक अरेस्ट। नेक्स्ट पॉइंट है हार्ट अटैक। हार्ट अटैक आप बहुत सुनते होंगे कि हार्ट अटैक हो गया, फला को किसको हो गया। तो इसमें है हृदय की मांसपेशियों के रक्त प्रवाह की रुकावट। जो आपका हृदय है उनकी मांसपेशियां जो होती हैं, हृदय की जो मांसपेशियां होती हैं, उनमें क्या होता है, रक्त की प्रवाह नहीं हो पाती। हृदय की जो मांसपेशियां होती हैं उनमें जो कोरोनरी आर्टरीज होती हैं, बहुत पतली पतली आर्टरीज होती हैं, उनमें क्या होता है, उनमें रक्त का प्रवाह ठीक से नहीं हो पाता है। क्यों नहीं हो पाता है? क्योंकि उसमें जो आर्टरीज होती हैं, कोरोनरी आर्टरीज होती हैं, उसमें ब्लॉकेज होने लगता है। क्या होने लगता है फ्रेंड्स? ब्लॉकेज होने लगता है। इस तरह से आर्टरी, इसमें इस तरह से ब्लॉकेज होने लगता है। ठीक है, इस तरह से ब्लॉकेज मतलब इस तरह से इसमें फैट जमा होने लगता है और इसका जो डायमीटर होता है आर्टरीज का, वो एकदम कम होने लगता है। जब वो कम होने लगता है तो क्या होगा, आपके हार्ट पे ज़्यादा प्रेशर पड़ेगा, आपके हार्ट पर ज़्यादा प्रेशर पड़ेगा, आपके हार्ट की मांसपेशी पर ज़्यादा प्रेशर पड़ेगा। जब आपके हार्ट की मांसपेशी पर ज़्यादा प्रेशर पड़ेगा तो इसकी जो कोशिकाएँ होती हैं हार्ट की, वेंट्रिकल की, वो क्षतिग्रस्त होने लगती हैं। ठीक है, जब आपको हार्ट अटैक आया, एक कोशिका यहाँ पर, ये कोशिका दोबारा जो है रिजेनरेट नहीं हो पाती हैं, इसलिए यहाँ जब ये कोलेस्ट्रॉल एक्युमुलेट होता है तो यहाँ पर कोशिकाएँ मरने लगती हैं। फिर आप अस्पताल में जाते हैं तो आपको इंजेक्शन दिया जाता है
जो इस कोलेस्ट्रॉल को साफ़ कर देता है। लेकिन फिर जब वो कोलेस्ट्रॉल जमा होता है, फिर आपकी जो वेंट्रिकल की जो होती हैं ये कोशिकाएँ, फिर ये डैमेज हो जाती हैं। इस तरह से अगर कई बार आपको हार्ट अटैक आ गया, 2 बार 3 बार आ गया, तो काफ़ी वेंट्रिकल की काफ़ी कोशिकाएँ डैमेज हो जाती हैं, जिससे कि फिर इंसान को बचना जो है मुश्किल हो जाता है। इसी को कहते हैं हार्ट अटैक। हार्ट अटैक जो होता है इस कोरोनरी आर्टरी डिसीज़ होता है, कोरोनरी आर्टरी डिसीज़ होता है, जिसे बोलते हैं एथेरोस्क्लेरोसिस। जिसे क्या बोलते हैं? जिसे बोलते हैं एथेरोस्क्लेरोसिस बोलते हैं। क्या बोलते हैं फ्रेंड्स? एथेरोस्क्लेरोसिस बोलते हैं हार्ट अटैक की डिसीज़ को। नेक्स्ट देखते हैं कार्डियक मर्मर। ठीक है, कार्डियक मर्मर क्या है फ्रेंड्स? कार्डियक मर्मर तो ये है मर्मर का प्रयोग हृदय के सामान्य ध्वनि से, हृदय के सामान्य ध्वनि से जो रक्त की अस्त व्यस्त परिसंचरण से, रक्त की अस्त व्यस्त परिसंचरण से मर्मर को मापने के लिए फोन कार्डियोग्राम का प्रयोग किया जाता है, जिसके द्वारा 1 से 6 स्केल का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, जो आवाज़ होती है हार्ट की उसको मापा जाता है किससे? फोन कार्डियोग्राम से। ये वो फोन कार्डियोग्राम का जो स्केल होता है, अगर 1 से 6 तक का ये स्केल होता है। ठीक है, जिसमें 1 से तात्पर्य जो 1 होता है, 1 से तात्पर्य होता है सामान्य ध्वनि से अच्छे हृदय सांस घोतक होता है। यदि आपका सामान्य हृदय की जो है ध्वनि है तो 1 स्केल तक होता है, तथा 6 से 7 पर घातक स्थिति से हो सकता है। अगर ये जो है 6 से 7 तक का है तो वो क्या होगा? घातक स्थिति से हो सकता है। उसका ये मतलब है फिर आपका हृदय सही से काम नहीं कर रहा है, उसमें ज़्यादा आवाज़ है, जो लपडप की आवाज़ होती है उसमें कुछ ज़्यादा ही हो रही है, जिसी को हम बोलते हैं कार्डियक मर्मर। क्या बोलते हैं फ्रेंड्स? कार्डियक मर्मर बोलते हैं। तो ये आज के महत्वपूर्ण टॉपिक थे। ये वीडियो कैसा लगा आपको ज़रूर बताइएगा कमेंट करके। ठीक फ्रेंड, जो लोग चैनल पर नए हो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर अवश्य करें। तो आज के लिए बस इतना ही, अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक लीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।